हेलो फ्रेंड्स, वेलकम वंस अगेन। आज हम बात कर रहे हैं साउंड ऑफ द के उच्चारण। द का उच्चारण कब कहाँ कैसे किया जाता है उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, द का उच्चारण कहाँ करते हैं। जब भी द के बाद में कोई कॉन्सोनेंट यानी कि व्यंजन साउंड ध्वनि हो, व्यंजन ध्वनि है, तो वहाँ पर अपन प्रयोग करेंगे द के रूप में द को उच्चारित करेंगे। जब भी व्यंजन ध्वनि क से ज्ञानी तक हो। देखिए, द केट, द टेबल, द ताजमहल। अपन देखेंगे कि द केट, इसमें केट जो वर्ड है वो व्यंजन ध्वनि क से स्टार्ट होता है। तो व्यंजन ध्वनि से स्टार्ट होने वाले शब्द के पहले द आने पर इसको द साउंड से उच्चारित करते हैं। उसी प्रकार द टेबल में व्यंजन आ रहा है ट, तो यहाँ पे भी अपन उच्चारित करेंगे द। उसी प्रकार देखते हैं द ताजमहल, तो यहाँ पे भी उच्चारित करेंगे इसको द के रूप में। देखिए, दूसरे नंबर पे अपन बात करते हैं दी के रूप में। दी के रूप में द का उच्चारण कब करेंगे? जब भी द के बाद में वोवल साउंड वर्ड्स यूज किए जाते हैं। देखिए, स्वर ध्वनि वाले शब्द यूज किए जाते हैं, वहाँ पे अपन उच्चारित करते हैं द को दी के रूप में। जैसे कि दी एप्पल, दी इंग्लिश टाइम। ठीक है, एप्पल जो कि अ स्वर से स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे प्रयोग करेंगे दी का। उसी प्रकार द इंग्लिश टाइम में दी इंग्लिश टाइम इसको बोलेंगे। अब देखिए, दी के रूप में उच्चारण कब करेंगे? दी जो वर्ड वैन एम्फेसाइज, जब भी एम्फेसाइज वर्ड प्रयोग किए जाते हैं द के बाद, तो वहाँ पे इसे दी कहा जाता है। देखिए, दी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। उसी प्रकार दी रविंद्रनाथ टैगोर, जो प्रभुत्वशाली व्यक्ति है जो कि एम्फेसाइज करते हैं, वहाँ पे अपन दी के रूप में प्रयोग द का करते हैं। देखिए, द साउंड का प्रयोग अपन ने 3 रूप में देखा है, द, दी और दी। देखिए, द का प्रयोग कॉन्सोनेंट साउंड से पहले, दी का प्रयोग वोवेल साउंड से पहले, और दी का प्रयोग करते हैं एम्फेसाइज वर्ड से पहले। थैंक यू सो मच, हैव ए गुड।